सो हे गाइस, तो भाई आज बड़ा ही अच्छा मौसम है एंड आज बड़ा ही अच्छा व्यू आ रहा है भाई हमारे घर से। तो आज इसी अवसर पे भाई एक बड़ी अच्छी चीज़ की अनबॉक्सिंग करते हैं जो कि भाई मैंने मंगाई थी अमेज़ोन से। तो भाई इस चीज़ के बारे में आपको बताता हूँ। तो भाई मैंने इसको अमेज़ोन से ऑर्डर किया था लगभग आई थिंक मेरे को डिलीवर हुआ था 11 या 12 को एंड आज मैं आपको डेट बताता हूँ 21 है। मैं इसको अनबॉक्स नहीं कर पा रहा था क्योंकि भाई मेरे पास गाड़ी नहीं थी। तो गाड़ी जब मैं लेने गया तो मैं गाड़ी के पास रुक गया। आज मैं आया हूँ गाड़ी लेके, बट अभी मेरे पास गाड़ी नहीं है, बट अभी थोड़ी देर में आ जाएगी, पापा लेके गए हैं। तो आज सबसे पहले इसको अनबॉक्स करते हैं, गाड़ी में लगा के देखेंगे। ये चीज़ के बारे में मुझे नहीं पता था, ये मेरे चाचा वाले लड़के ने मेरे को रिकमेंड की थी कि भाई ये देख ऑर्डर कर। तो मुझे चीज़ अच्छी लगी तो भाई मैंने इसको मंगाया। काफ़ी उम्मीदें हैं भाई, इससे आवाज़ अच्छी आनी चाहिए। तो आपको चलो बताते हैं, सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं, आपको दिखाते हैं कि इस प्रोडक्ट इसमें क्या आया है एंड कैसा वो दिखता है। तो भाई इस चीज़ को भी करते हैं हम अनबॉक्स एंड भाई आपको मैं बता देता हूँ कि इस पैकेट में मैंने मंगाया क्या था। तो भाई जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, मैंने इसमें मंगाई थी जो कि सिलेंसर पे टिप लगती है, जिसको अगर आप ऑनलाइन सर्च करोगे तो उसको विसल टर्बो साउंड विसल बोलते हैं भाई उसको। तो मुझे थोड़ा अच्छी चीज़ लगी तो भाई मैंने अपने लिए इसको ऑर्डर किया एंड ये कुछ भाई ऐसी पैकिंग में आती है जो कि पैकिंग तो भाई पहले ऐसे बिस्कुट आते थे भाई, अब पता नहीं कैसी पैकिंग में। चलो पैकिंग तो भाई दे तो तगड़ी रखी उन लोगों ने। खोल के देखते हैं भाई कैसी है। देखो पैकिंग मैं आपको दिखाता हूँ, पहले ऐसी पैकिंग है भाई इसमें एंड अंदर जो आप देख रहे हैं ये है इसकी विसल। भाई थोड़ी सी धूप ज़्यादा हो रही है इसलिए आपको थोड़ा सा ब्लोन आउट दिख रहा होगा। मैं थोड़ी सी कर देता हूँ कम इसको, आपको छाँव में भी दिखाता हूँ। पहले इसको खोलते हैं भाई यहाँ से एंड ये आ गई हमारी विसल बाहर। भाई पूरी मेटल की है एंड अच्छा खासा वेट है भाई इसमें। तो अभी मेरी गाड़ी नहीं आई है, तो अब पहले मेरी गाड़ी को आने दो भाई, फिर उस गाड़ी में लगा के देखेंगे एंड मेरे चाचा वो लड़के की गाड़ी में भी इसको लगा के देखेंगे कि उसको साउंड कैसी लगी पहले, फिर देखेंगे मेरे को कैसे बात लगती। तो भाई मेरी गाड़ी को आने दो, फिर इसको गाड़ी में लगा के देखते। भाई आ चुकी है अपनी गाड़ी, तो भाई अभी इसमें ट्राई करके देखते हैं कि आवाज़ कैसी आती है हमारी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई उसको सेट कहाँ करना होता है। तो भाई विसल दिखा भाई, तो भाई विसल मेरे पास है और एग्जॉस्ट इसके अंदर इसको लगाना। पकड़िए अरमान एक बार, इसमें पकड़ ले बस। अरे यार फिट ना हो रहा। भाई फिट ना हो रहा इसमें। चल ऐसे कैसे इसने चला के देखो मैं, आवाज़ किसी आऊँगी। तो भाई ये अभी जो है ना ये फिट हो नहीं रहा है हमारे इससे, बट इसको ट्राई करके देखते हैं ये कैसे होता है। ठीक है चल कर चालू। रेस दिए और दे। ओहो तो भाई ये बेकार है। सो भाई अभी गाड़ी को हम वहाँ लगा रहे हैं। पहले दिक्कत क्या आ रही है कि अभी यहाँ पर गाड़ी टेढ़ी खड़ी हुई है, तो वहाँ लगा के देखते हैं, क्या पता ये सेट हो जाए, बट मुझे लगता नहीं क्योंकि भाई आई थिंक ये बड़ा आ गया है इसकी बार। भाई वैसे भी आवाज़ भी इसकी अच्छी नहीं लगी मुझे, थोड़ी सी सी करके आवाज़ आ रही, ना तो प्रॉपर इसकी सीटी है और ना प्रॉपर इसमें कुछ है। तो अभी इसको यहाँ लगा के देखते हैं भाई कि कैसी गाड़ी में आवाज़ आती है फिर हमारी। भाई उम्मीद काफ़ी ज़्यादा थी, बट भाई सच बता रहा हूँ उम्मीद पे खरा नहीं उतरा है, क्योंकि इतने दिन से वेट कर रहा था, मतलब 10 दिन से मैंने इसको अपने पास रखा हुआ था कि गाड़ी आएगी तब इसको अनबॉक्स करूँगा। अब यार इसने सच बता रहा हूँ उम्मीदों पे पानी फेर दिया मेरे। आगे ले थोड़ी। तो भाई अभी लास्ट ट्राई करके देखते हैं। इसकी गाड़ी के बाद फिर लगाते हैं, उसमें थोड़ा सा साइज़ बड़ा आ गया है बट आवाज़ आ रही है, मतलब ये फिट नहीं होगा बट आवाज़ आ रही है, बहुत है। तो भाई अभी करके देखते हैं गाड़ी में आवाज़ हमारी कैसी आती है। तो भाई माइक मैं वहाँ का लगाता हूँ। ओ भाई गिर गए हो, रुक जा 1 मिनट दोबारा लगाऊँ मैं। रुक जा। अरे भाई करे मंगाओ इसमें, चल चला। अरे भाई साहब अरे बेकार है यार, गर्म हो होगा भाई, वो लगा दे गाड़ी जीतती यार। तो भाई हमारी गाड़ी में तो कामयाब हुआ नहीं। अब करते हैं सेंट्रो में ट्राई इसको। यहाँ पे तो हमारा एग्जो थोड़ा सा टेढ़ा है, अब उसमें ट्राई करते हैं, क्या पता उसमें सीधा हो, बट चलो अभी सेंट्रो में ट्राई करते हैं। तो भाई अभी इसको करते हैं हम सेंट्रो में ट्राई एंड सेंट्रो में मुझे लग रहा है कि भाई हो जाएगा, क्योंकि दिक्कत क्या थी भाई मेरी गाड़ी में जो एग्जॉस्ट पाइप था ना भाई टेढ़ा था, बट इसमें ये सीधा है। अभी इसको लगा के देखते हैं भाई ये फिट होता है नहीं होता है। अरे भाई देखो अब ये इसमें भी फिट नहीं हो रहा है, ये इसमें तो बिल्कुल अंदर ही नहीं जा रहा है भाई ये। अरमान अंदर ना जा रहा भाई, वो अंदर ना जा रहा है, वो ये भारी अटक गए हो। मैंने अमेज़ोन पर सर्च भी करने भाई काड़ा हो गया यार। तो चल एक बार चला के देख, फिर भी स्टार्ट कर। इतना ही फिट लगा हो, थोड़ा सा ठोक भी तो कितना ठोकूँ इसने, कोई
कील थोड़ी भाई, चला एक बार फिर भी चला कर दिखा। तो भाई मैंने अमेज़ोन पे ट्राई भी करा था कि थोड़ा छोटा मोटा साइज़ मिल जाए, क्योंकि भाई मैंने सुना था। हाँ रेस दे, रेस दे, बस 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 बस। सो भाई आवाज़ तो आ रही है, बट दिक्कत ये है कि भाई ये फिट नहीं आ रहा है भाई हमारी गाड़ियों में। अब पता नहीं क्या करें इसको। भाई हमारी गाड़ियों में तो ये लगा नहीं, अब इसको हम करते हैं भाई अपनी बाइक में ट्राई, बुलेट में, क्योंकि इसमें तो भाई ये क्या, ये सारे ही चले जाएंगे भाई, इसमें अच्छे से फिट हो जाएगा ये। तो अब इसको भाई इसमें लगा के देखते हैं कि इसमें आवाज़ कैसी आती है हमारी, ठीक है। और आपको आवाज़ सुनाता हूँ, क्योंकि भाई पहले इसकी बुलेट में जो सिलेंसर हमारा चेंज है, तो इसमें आवाज़ इसकी हैवी है, तो देखते हैं कि हैवी आवाज़ में इसकी आवाज़ आती है या नहीं आती। तो भाई इसमें बड़े अच्छे से फिट होगा, क्योंकि मैं आपको बोल रहा था ना कि मेरी गाड़ी में दिक्कत क्या थी कि वो उसका पाइप थोड़ा बैंड था, बट इसका स्ट्रेट पाइप है, अच्छे से फिट होगा इसमें, देख और फिट होगा। बस कसने की बारी है, तू बाइक स्टार्ट कर, चल दिखा आवाज़ इसकी। चला तो गाइस जैसा कि आप लोगों ने भाई लास्ट क्लिप में देखा कि भाई ये जो चीज़ थी वो मेरी ना मेरी गाड़ी में फिट हुई, ना मेरी जो चाचा वाली सेंटर थी उसमें फिट हुई, ये आखिरकार में फिट हुई जाके हमारी बुलेट में। तो भाई इस चीज़ से मुझे ये सीखने को मिलता है कि भाई ये जो चीज़ है ना, ये हमारी गाड़ी के लिए नहीं है। इसमें क्या है, साइज़ डिफरेंस आता है। बट जब मैंने भाई इसको अमेज़ोन पे सर्च किया, अमेज़ोन पे ख़रीदा, जिस मैंने वेबसाइट से जहाँ से मैं इसको ख़रीदा था, जिस पेज से, उसमें क्या था भाई, कोई भी साइज़ का इसमें मैटर था ही नहीं, सिर्फ एक सिंगल साइज़ था, वो सिंगल ही पीस था, कोई कलर वगैरह भी नहीं थे। मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखी थी एक इसको लेने से पहले, उसमें बताया था उस बंदे ने कि भाई अगर आप इसको ले रहे हो, तो उसने अपनी i10 ग्रैंड के लिए मंगाया था, तो उसमें क्या हुआ था, उसमें भी ये फिट नहीं हुआ था भाई। उसने क्या किया, अपनी फिर स्कॉर्पियो, तो उसके बाद उसने स्कॉर्पियो में फिट किया, तो उसने मुझे बताया था कि भाई इसमें डिफरेंट साइजेज आते हैं, तो अपने लिए साइज़ मंगा लेना। भाई मैंने अमेज़ोन पे देखा, जिस पेज पे मैंने इसके लिए उस पर साइज़ नहीं था, तो मैंने सोचा चलो यही फिट हो जाएगा, तो मैं इसको मंगाया। वो तो भाई चलो मेरी किस्मत बहुत अच्छी है कि इसकी जो 10 डेज़ रिप्लेसमेंट रिटर्नेबल पॉलिसी थी, तो भाई मैंने इसको 12 तारीख को मेरे पास डिलीवर हुआ था, तो 22 तारीख को होने वाली थी, तो मैंने आज इसकी रिटर्न जो है वो रिक्वेस्ट डाल दी है, तो देखते हैं इसको कब लेने आते हैं। बट भाई मेरे लिए ये चीज़ कोई फ़ायदेमंद हुई नहीं, बट अगर फिट भी हो जाता तो भी मैं इसको नहीं रखता, क्योंकि मुझे इसकी आवाज़ अच्छी नहीं लगी। मैंने इसके सिर्फ नाम से ये चीज़ को मंगा रहा था, वो था टर्बो साउंड विसल। मैंने टर्बो सुन के मैंने सोचा जो रियल टर्बो की साउंड होगी, जैसे टर्बो स्पूल करते हैं वैसी आवाज़ आएगी, तो भाई वैसा कुछ था नहीं भाई इसमें। एंड इसकी आवाज़ भी अच्छी नहीं थी और ना ही मेरी गाड़ी में फिट हुआ, तो भाई मैंने तो इसको रिटर्न कर दिया। हाँ, अगर आपको इसकी आवाज़ अच्छी लगी और आपको ये मंगाना है, तो भाई आप अपनी जो अगर आपके पास स्कॉर्पियो वगैरह या फिर कोई भी बड़ी सीसी वाली गाड़ी है, तो उसके लिए आप मंगा सकते हो इस चीज़ को। या फिर अगर आपको, जैसे कि हमने लास्ट में बुलेट में लगा के दिखाया, अगर आपको बुलेट में इसकी आवाज़ अच्छी लगी, तो भाई इसको बुलेट के लिए भी मंगा सकते हो। सो बस भाई यही था आज की वीडियो में। सो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग।